નમસ્કાર બીટીએસ ન્યૂઝમાં આપનું સ્વાગત છે. આપની સાથે હું છું રશ્મિ રાણા એક નજરજના મુખ્ય સમાચારો પર. ઇન્ટરનેશનલ મ્યુઝિયમ ડે નિમિત્તે સુરતમાં દુમ્મસ રોડ ખાતે કરમ યુનિકો નામના મ્યુઝિયમનું ગ્રાન્ડ ઓપનિંગ કરવામાં આવ્યું હતું. કરમ યુનિકો મ્યુઝિયમનું ઉદ્ઘાટન પૂર્વ પોલીસ કમિશનર શ્રી અજયકુમાર કુમાર હસ્તે કરવામાં આવ્યું. ઇન્ટરનેશનલ મ્યુઝિયમ ડે નિમિત્તે સુરતમાં ભવ્ય મ્યુઝિયમનું ઉદ્ઘાટન કરવામાં આવ્યું હતું રોડ ખાતે આવેલ વેલેન્ટાઇન સિનેમા પાસે કરમ યુનિકો મ્યુઝિયમનું આજે ગ્રાન્ડ ઓપનિંગ કરવામાં આવ્યું હતું જેમાં મુખ્ય મહેમાન તરીકે પૂર્વ પોલીસ કમિશનર શ્રી અજયકુમાર ટોમર ઉપસ્થિત રહેતા તેઓના હસ્તે મ્યુઝિયમનું ઉદ્ઘાટન કરવામાં આવ્યું હતું તો સાથે મુખ્ય મહેમાન તરીકે વર્લ્ડ બુક ઓફ રેકોર્ડ યુકેના સી સીઈઓ સંતોષ શુક્લા સુરત મેયર દક્ષેશ માવાણી તથા અનેક મહાનુભાવ ઉપસ્થિત રહ્યા હતા તો મ્યુઝિયમના ઉદ્ઘાટન પ્રસંગે કરમ યુનિકોના ઓનર કનુભાઈએ જણાવ્યું કે તેમના મ્યુઝિયમમાં અનેક રત્નોમાં શ્રી ગણેશજીની અલગ અલગ મુદ્રાઓ અને પ્રતિમાઓ મૂકવામાં આવેલ છે જે લોકોએ અગાઉ ક્યાંય જોઈ ના હશે તો સાથે બીજા અનેક રત્નોમાં અન્ય અનેક અદ્ભુત કલાકૃતિઓ આ મ્યુઝિયમમાં રાખવામાં આવેલ છે જે લોકોમાં આકર્ષણનું કેન્દ્ર બનશે તો વધુમાં કનુભાઈએ જણાવ્યું કે તેમના મ્યુઝિયમમાં અનેક અદભુત કલાકૃતિઓનો સંગ્રહ છે જેને લઈ વર્લ્ડ બુક ઓફ રેકોર્ડના સીઈઓ દ્વારા તેમનું ખાસ સન્માન પણ કરવામાં આવ્યું છે परिचय? मेरा नाम कनुभा है कनु भाई आज का दिन का क्या महत्व है हाँ आज का दिन पूरी दुनिया में एक म्यूजियम डे के दिन से पूरी दुनिया इंटरनेशनल म्यूजियम डे के तरीके इसको सेलिब्रेट करते हैं। है भाई आपने जो म्यूजियम अभी खुला रखा है इसके बारे में बताइए देखिए ये म्यूजियम हमारा करम यूनिक म्यूजियम नाम रखा है शब्द के में सब जुड़े होते हैं यूनिक का मतलब है यूनिको मतलब है कि आप यूनिक है तो इसका ये अर्थ किया है और ये म्यूजियम आज के दिन हमने रखा है कि लोगों को एक कुदरत की भगवान की जो कलाकृति है या तो जो उनके आशीर्वाद है लोग वहां तक पहुंचे ये हमारी एक इच्छा के हिसाब से कर रहे हैं और हमें ऐसा विश्वास है कि ये सबको पसंद आया है और आएगा और इसके सबका साथ सहकार मिल रहा है और तो मिलता रहेगा तो सबसे ज्यादा इसमें हाँ। इसमें क्या रही? इसमें क्या विशेषता दर्शन के लिए क्या आना चाहिए क्यों आना चाहिए लोगों देखिए हमारे पास मैं बोलूं तो हमारे दास पास वर्ल्ड का यूनिक डायमंड ऑफ द वर्ल्ड जो डिक्लेयर हुआ है वो डायमंड भगवान गणेश का कुदरती रूप से है और इसका वजन है कोरनो डायमंड से बड़ा है एक कैरेट या, या इसका वजन है और येनोर एक सौ कैरेट का है दूसरा हमारे पास एक एमेथिस गणेश है जो आराम करते मुद्रा में है उसका कैरेट में गिना जाए तो रत्न है उसका वजन एक लाख छत्तीस हजार कैरेट है और किलो में देखा जाए तो ये सत्ताईस किलो तीन सौ ग्राम का ये रत्न अद्भुत रत्न है जो जिसने आराम करते मुद्रा में गणेश जी है और ये सब सर्टिफिकेशन के साथ में है चलो तो भाई सबसे ज्यादा दिक्कत आने वाली जो काम किया है और आपने प्राप्त किया है हाँ। वो देखो ये जब हम करते हैं ये कुछ नया काम करने जाते हैं तो क्या होता है लोगों के समझ में कम होता है तो हर एक आदमी कुछ सोचता है कि ये आप जरूरत के बिना कर रहे हैं क्योंकि मेरा बड़ा डायमंड का कारोबार चलता है डायमंड का इतना बड़ा कारोबार होने के बाद में मैं ये पत्थर की दुनिया में इतना इंटरेस्ट रखने लगा इसका जो स्वरूप है उसको आगे बढ़ाने लगा तो कभी कभी लोगों को समझाना कठिन होता है लेकिन मैंने तय किया था मुझे किसी से समझाने की जरूरत नहीं है मुझे क्या दिख रहा है मुझे कॉन्फिडेंस है इसी तरह मैं भगवान के आशीर्वाद के साथ में कॉन्फिडेंस से बढ़ा और आज ये आपके सामने प्रेस यानी प्रेजेंट करते हुए मुझे कुछ गर्व या खुशी हो रही है आपको जो एवॉर्ड देना आ, तो अभी एक, एक, एक ब्रिटिश सरकार में संसद में आपका सम्मान करने जा रहा है हाँ, इसके बारे आ, में। आज भाई आज संतोष भाई शुक्ला जो वर्ल्ड बुफ ऑफ रेकॉर्ड यूके से आए हुए हैं उन्होंने यूके के पार्लियामेंट में जो उन्होंने मुझे सम्मान के लिए एक पत्र दिया है सत्रह जुलाई जुलाई को सम्मान रखा रख रहे हैं तो खास उन्होंने एक किया है कि भाई आपका हम सम्मान करना चाहते हैं तो आप जरूर पधारिए ऐसा मुझे ऑफिशियल लेटर दिया हुआ है